अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है आप सबका? ठीक है। आज मैं आई हूँ एक न्यू ASMR फ़न के साथ। चलते हैं अब हम इसकी तरफ। यहाँ पे हमें बहुत सी वैरायटीज़ हैं, बटन हैं, बॉल है सिल्वर कलर की, टूल्स हैं डिफरेंट। सबसे पहले हम इसमें चूज़ करते हैं बटन। कितना मज़े का साउंड आ रहा है। बहुत ही रिलैक्सिंग फील हो रहा है गाइस। अब हम चलते हैं कोई और टूल यूज़ करते हैं। वाह गाइस, कितना प्यारा हमारे पास है। कितने प्यारे पत्ते फ्लोट कर रहे हैं पानी के ऊपर। कितने मज़े का साउंड है गाइस, और बहुत ही रिलैक्सिंग फील हो रहा है। अब हम चलते हैं किसी और टूल की तरफ। कितने मज़े का साउंड्स ये बॉल भी पैदा कर रही हैं। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टूल की तरफ। वाओ गाइस, ये देखने में कितना रिलैक्सिंग फील हो रहा है। कितनी प्यारी शेप्स बन रही हैं इसमें। इसको पूरा फिल कर लेते हैं। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट थिंग की तरफ। ये आपको जैसा कि नज़र आ रहा है, ये हमारे पास चौक है। हम इसके ऊपर कुछ भी लिख सकते हैं। उसका साउंड कितना मज़े का आ रहा है। वाओ। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टूल की तरफ। फैंटास्टिक, बहुत ही रिलैक्सिंग फील वाले साउंड्स हैं सारे। वाओ, कितने मज़े के डॉट्स चल रहे हैं गाइस। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट थिंग की तरफ। कितने मज़े का साउंड पैदा कर रही हैं ये बॉल्स। आई लाइक इट। आई होप यू ऑल्सो लाइक इट गाइस। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट कोई यूनिक सी चीज़ को फाउंड करते हैं। वाओ, ये बहुत मज़े की चीज़ आई है गाइस। ये वैसे भी आजकल समर चल रही हैं, ऐसा चिलिंग जूस पीने का सबको ही दिल करता है। आइस से भरा हुआ चिलिंग जूस, और कितने मज़े का साउंड आ रहा है गाइस इन आइस का। इनको दोबारा से पुट करते हैं ग्लास के अंदर। वाओ, कितने मज़े का साउंड आ रहा है गाइस। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टूल की तरफ। जैसा कि आपको नज़र आ रही हैं, फिशेस हैं।
और बहुत ही क्यूट लग रही हैं। कितने मज़े का साउंड आ रहा है गाइस। अब हम लास्ट थिंग कोई मज़े की चूज़ कर लेते हैं, अपनी कोई यूनिक सी चूज़ करते हैं, कोई यूनिक सी थिंग। आई थिंक ये फोम ठीक रहेगा। वाओ गाइस, इस फोम को अब हमने रिमूव करना है और कितना फन लग रहा है ये, कितना इसमें मज़ा आ रहा है गाइस, प्लेयर फील हो रहा है। ओके गाइस, अब तक के लिए इतना ही काफ़ी है। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। इसी तरह की बहुत सी यूनिक वीडियो के साथ मैं फिर से हाज़िर होंगी आपके पास। अब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।